संविधान में सभी संस्थाओं का अपना अपना कार्य है, कार्य का विभाजन है। कार्यपालिका का अपना विभाजन है, न्यायपालिका का अलग, विधायिका कार्यपालिका। इसलिए निश्चित रूप से हमारे संविधान संस्थाएं देश हित में काम करती आई और इसलिए उनकी आवश्यकताओं के अनुसार समय समय पर उन संस्थाओं के अंदर जो भी चाहे एसआईआर हो, चाहे अन्य प्रक्रिया हो, वो आवश्यकता जो अपनाते हैं, ये प्रक्रिया है और सब विचारधारा को अपनी बात कहने का मत है।